जिंदगी में पहली बार मैं असली गन चलाने जा रहा हूँ, पर मुझे नहीं पता है कि शूटिंग रेंज कहाँ है, इसलिए गूगल के सहारे मैं पहुंच गया कराबी शूटिंग रेंज। मैं जितना एक्साइटेड था उतना नर्वस भी था, क्योंकि मैं एक असली गन चलाने वाला था जो मैं मूवीज और गेम में देखता आ रहा था। गन बहुत ज्यादा हैवी था। शोल्डर में दर्द होने वाला है दोस्तों। वेल आपको भी करना है तो 4500 में 10 गोली मारने मिलेगा। पीस आउट।